नाशपाती बहुत मीठा था। मैं उठी, मैंने नहाया, उसके बाद मैंने कान्हा जी का आशीर्वाद लेकर मैं पढ़ने बैठ गई। थोड़ी देर पढ़ने के बाद मुझे भूख लगने लगती है। A few moments later. मैं किचन में आती हूँ, फ्रिज खोलती हूँ, मैं देखती हूँ कुछ अच्छा खाने को मिल जाए, बट सिर्फ नाशपाती ही मिला। तो मैंने नाशपाती निकाला, फिर मैंने उसको खाया। नाशपाती बहुत ही टेस्टी था, मतलब मीठा था बहुत। उसके बाद मैं छत पर गई, मैंने सोचा कि गमलों में पानी डाल दिया जाए, बट फिर देखा कि हल्की हल्की बारिश हो रही है, तो इससे गमलों में पानी अपने आप ही डल जाएगा। फिर मैं थोड़ी देर टहली, मौसम बहुत ही सुहाना हो रहा था। आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। राधे राधे।